السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد طلبة عزيز پچھلے محاضرہ میں آپ نے ایجاز اتناب اور مساوات کو جان لیا لغت کے اعتبار سے بھی اور اصطلاحاً بھی آپ نے تینوں کی تعریفیں دیکھ لی ہیں آج ایجاز کو تفصیل کے ساتھ بیان کریں گے کہ اس کی کتنی قسمیں ہیں کون کون سی ہیں ان کی تعریفیں کیا ہیں وغیرہ وغیرہ لیکن قبل اس کے کہ اس فصل کو شروع کیا جائے بطور ملاحظہ آپ ایک دو باتیں نوٹ کر لیں جیسا کہ آپ نے پیچھے پڑھا کہ تعبیر اگر معنی کی مقدار سے زائد ہو تعبیر اگر مفہوم سے زائد ہو تو اس کو اتناب کہیں گے یعنی مفہوم کم ہے الفاظ زیادہ ہیں تو اتناب ہے اسی کو کہیں گے تعبیر اگر معنی سے زیادہ ہے تو اتناب ہے تعبیر اگر معنی کے برابر ہے الفاظ معنی کے برابر ہیں تو اس کو مساوات کہیں گے اور اگر معنی کی مقدار سے کم ہو تعبیر معنی سے کم ہو تو وہاں پہ ایجاز ہوگا اب دیکھیے ایجاز اتناب اور مساوات میں سے کس کا استعمال زیادہ ہوتا ہے کس کا انتخاب بلغہ لوگ زیادہ کرتے ہیں تو معلوم ہونا چاہیے کہ ادب اور بلغہ اکثر و بیشتر ایجاز کا انتخاب کرتے ہیں ایسا کیوں جب تعبیر کے تین طریقے ہیں ایجاز اتناب مساوات تو پھر بلغہ لوگ ایجاز ہی کا انتخاب اکثر و بیشتر کیوں کرتے ہیں ایجاز چونکہ سمجھنے میں آسان ہوتا ہے مختصر ہوتا ہے اس لیے سمجھنا آسان ہوتا ہے جلد ذہن میں داخل ہو جاتا ہے اور جم جاتا ہے جب چھوٹی بات ہوتی ہے چھوٹا کلام ہوتا ہے تو وہ ذہن میں جلدی جم جاتا ہے ہاں ایک بات ہے احوال اور مخاطب کے اعتبار سے اتناب اور مساوات کا بھی استعمال ہوتا ہے اب اگر مثال کے طور پہ کوئی گبھی شخص ہے وہ ایجاز کو نہیں سمجھ سکتا تو ہم اس کے سامنے اتناب ذکر کریں گے تاکہ وہ ہمارے مقصود کو سمجھ سکے جی دوسری بات یہ اس کے سلسلے میں بتانی ہے کہ ایجاز ہو اتناب ہو یا پھر مساوات ہو اس میں درمیانی لوگوں کے عرف کا اعتبار ہوگا آپ کیسے سمجھیں گے کہ یہ ایجاز ہوا یا نہیں اتناب ہوا یا نہیں یا مساوات ہوا یا نہیں تو اس میں جو درمیانی لوگ ہیں ان کے عرف کا اعتبار ہوگا ان کی عادتوں کا اعتبار ہوگا کیا مطلب دیکھا جائے گا پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ درمیانی لوگ ہیں کون درمیانی لوگ وہ ہیں جو ابھی بلاغہ کا جو درجہ ہوتا ہے اس درجے تک نہ پہنچے ہوں بلاغت کا جو درجہ آخری ہوتا ہے وہاں تک نہ پہنچے ہوں یہ ہو گیا ترقی کے اعتبار سے
तनज़ुली के एतबार से आम लोगों से नीचे न हों। आम लोग जिनका शुमार गूंगे लोगों में होता है उनसे ये नीचे न हों जी, बहुत ज़्यादा फसीह व बलीग न हों और हद दर्जा यानी गिरे हुए गूंगे लोगों में इनका शुमार न होता हो, वो हैं दरमियानी लोग। अब समझिए, अब ये उर्फ़ वाले यानी दरमियानी उर्फ़ वाले जिस माना को बयान करने के लिए जितने अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं अगर उसी मफहूम को या उस जैसे मफहूम को बयान करने के लिए आपने उससे ज़्यादा अल्फाज का इस्तेमाल किया, आपकी ताबीर उनकी ताबीर से लंबी हो गई, तो ये फिर क्या हो गया, इतना हो गया। और अगर आपने जो ताबीर इख्तियार की है, आपने जो अल्फाज इस्तेमाल किया है वो उनके मुकाबले में कम है, तो फिर इजाज होगा, और अगर बराबर है तो फिर मुसावात होगा। उम्मीद है बात आपको समझ में आ गई होगी। अब शुरू करते हैं इस फसल को। वल इजाज़ो आला किस्मैनी, इजाज की दो किस्में हैं, वही इजाज जो आपने पीछे पढ़ा यानी जिसमें अल्फाज कम होते हैं और मफहूम उसका वसी होता है। इजाज़ो कसरिन, इजाज़े कसर। وهو تأدية المعنى الجليل بعبارة مختصرة من غير حذف। इजाज कसर कहते हैं अजीम माना को अदा करना मुख्तसर इबारत में बगैर हजफ के। जी, बीच से किसी चाहे किनारे से बीच से किसी कलमे को हजफ न किया जाए और बगैर हजफ के इबारत मुख्तसर हो और उस इबारत से एक अजीम मफहूम अदा हो रहा हो, वसी मफहूम अदा हो रहा हो, तो उसको इजाज़े कसर कहेंगे। जैसे मिसाल है वलकुम फिल क़िसास हया, कि तुम्हारे लिए क़िसास में क्या है ज़िंदगी। वलकुम फिल क़िसास हया, कि तुम्हारे लिए क़िसास में क्या है ज़िंदगी है। जी, पिछले मुहादरे में आपको बताया था किस तरीके से इसमें इजाज है। पहले आप ये समझिए यानी इस मिसाल को आप तत्बीक दीजिए इजाज़े कसर के साथ। अल्फाज कम हैं, इसका मफहूम वसी है, तो ये इजाज है। और चूंकि इसमें से कोई कलिमा महदूफ नहीं है, हदफ नहीं किया गया है, इसलिए ये इजाज़े कसर हो गया। अब कैसे इसका मफहूम वसी है, तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है, कैसे। इंसान को जब ये बात मालूम हो जाएगी कि अगर मैंने किसी को कत्ल किया तो कत्ल करने के बाद मुझे भी कत्ल होना पड़ेगा, वही बता रहे तुम्हारे लिए किसास में क्या है ज़िंदगी है, अगर मैं कत्ल करूँगा तो मुझे भी कत्ल होना पड़ेगा। अब ये सोच कर वो डर जाएगा, उसके दिल में खौफ पैदा हो जाएगा और वो कत्ल से रुक जाएगा। जब कत्ल से रुक गया तो जो होने वाला मकतूल था उसकी जान बच गई। जी, उसके बाद अब इसने कत्ल किया नहीं कि किसास वाजिब हो, किसास की वजह से इसका भी कत्ल वाजिब होता, इसका भी कत्ल रुक गया, दोनों की ज़िंदगी बच गई। अब अगर ये आगे चलते हैं, इनकी ज़ुर्रियत, इनसे नस्ल आगे बढ़ती है, तो कितनी ज़िंदगियां वजूद में आ गईं। उसी को बताया गया वलकुम फिल क़िसास हया, कि तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है। जी, तो इतनी अजीम मफहूम को, इतने वसी मफहूम को बयान करने के लिए एक मुख्तसर सी इबारत लाई गई,
और इसमें किसी चीज़ को हजब भी नहीं किया गया है, यही इजाज़े कसर है। आगे देखिए, वह इजाज़ हज़्फ़, इजाज़े हज़्फ़। इजाज़े हज़्फ़ क्या होता है? वह हुवा तअदियतुल मअनल कसीर बिइबारतिन मुख्तसरतिन मअल हज़्फ़। वो कसीर माना को अदा करना है मुख्तसर इबारत में हज़्फ़ के साथ। जी, वही चीज़ है जिस तरीके से इजाज़े कसर के अंदर होता है, वहाँ पर भी मफहूम वसी होता है, मफहूम ज़्यादा होता है, यहाँ पर भी मफहूम ज़्यादा होता है। इबारत मुख्तसर होती है, लेकिन कसर में कोई जुमला कोई कलिमा हज़्फ़ नहीं होता है, और यहाँ पे हज़्फ़ होता है। जी, जैसे वसअलिल करिया, गांव से पूछो, गांव से कैसे आप पूछेंगे? जी, मालूम हुआ कि यहाँ पे छिपा है, गांव वालों से पूछो वसअलिल करिया, यानी महल बोलकर हाल मुराद है, महल बोलकर हाल मुराद है। जी, कभी यानी जुमला भी हज़्फ़ होता है, कभी कलिमा हज़्फ़ होता है, जैसा कि साबिक किताब ने हाशिए में दे रखा है। देखिए, करें कभी जुमला हज़्फ़ किया कर दिया जाता है, जैसे इदरिब बिअसाकल हजर फनफजरत। यहाँ पे देखिए, फदरब वकद युदफ़ो अक्सरो मिन जुमलतिन। फजरब यानी अल्लाह ने कहा कि अपनी आशा को पत्थर पे मारो, पत्थर फूट पड़ा, यानी मालूम हुआ कि वो मारे थे उसके बाद फूट पड़ा। तो यहाँ पे जुमला महजूब है। कभी एक से ज़ायद जुमले महजूब कर दिए जाते हैं, जैसे फ़कुल नज़हब इलल क़ौम अल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना फ़दम्मरनाहुम तदमीरा। अल्लाह ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी आयतों की तकज़ीब की है उनके पास जाओ। जी, तो वो लोग गए होंगे, अल्लाह ने फिर आगे कहा उनको हालात तबाह बर्बाद कर दिया, तो गए होंगे, उनको दावत दी होगी, है नहीं, और दावत को उन लोगों ने कबूल नहीं किया, उस झुटला दिया होगा, फिर अल्लाह ने उनको नेस्तो नाबूद कर दिया। तो यहाँ पे कई जुमले क्या हैं, महदूफ हैं। जी, उसके बाद देखिए, हर्फ की यानी कभी हर्फ को भी हज़्फ़ कर देते हैं। मसलन लम अकु बगिया, लम अकु बगिया, लम अकुन असल में था, लेकिन हर्फ नून को हज़्फ़ कर दिया गया। इसी तरीके से आप कह सकते हैं वजाहिदु फिल्ला, जाहिदु फिल्ला यानी फी सबीलिल्ला। आप कह सकते हैं व अतममनाह बिअश्रिन यानी बिअश्र लयालिन, وعمل صالحا يعني عمل عملا صالحا موصوف محذوف ہے۔ اس طریقے سے یعنی کلمات کو حذف کر دیا جاتا ہے۔ جب کسی بھی کلام سے کسی کلمے کو کسی حرف کو حذف کر دیا گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ مختصر ہو گیا، ہو اس کے اندر ایجاز آ گیا۔ آگے دیکھتے ہیں فائدہ۔ من دواعي الإيجاز تسهيل الحفظ وتقريب الفهم وضيق المقام والإخفاء۔ ईजाज़ के असबाब में से हिफ्ज़ में आसानी पैदा करना, समझने को यानी करीब कर देना ताकि फ़हम आसान हो सके, समझना आसान हो सके, फ़हम के करीब कर देना, और मकाम का तंग होना, जगह गुंजाइश न हो उसमें कि कलाम को लंबा लाया जाए, तो वहाँ पर भी ईजाज़ ज़िक्र करते हैं। इसी तरीके से इक्फा यानी किसी अम्र को किसी से पोशीदा रखने के लिए भी इजाज़ का इस्तेमाल किया जाता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।